वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। और ये देखिए बच्चे की जिस दिन छुट्टी होती है इस दिन ऐसे ही यहाँ पे हल्ला मचा के रखते हैं, कोई सो नहीं सकता है। और देखिए मुझे यहाँ स्ट्रॉबेरी का सीड लगाना है, तो मैंने ये 2 बॉटल को बीच में से काट लिया है। और ये 1 बॉटल 2 बॉटल को मैंने काटा है, तो मुझे पता नहीं स्ट्रॉबेरी सीड्स इसमें कितना है। अगर होगा तो 2 बॉटल मैं लगा दूँगी। और ये गमले भी मैंने नीचे से होल कर दिया है, 2 गमले को होल किया है। मैं आज एक प्लांट लेके आई हूँ, जब दूध लेने गई थी तो लेके आई थी। ये जेड प्लांट है, हैंगिंग प्लांट, और उसको एक गमले में लगाऊंगी। और एक है दूसरा प्लांट जो मतलब अलग अलग फ्लावर्स, मतलब अलग अलग कलर के फ्लावर्स होते हैं छोटे छोटे, इसका नाम क्या है पता नहीं। तो मैं थोड़ा सा गोबर लाई हूँ, थोड़ी सी लकड़ी जो जला के रखते हैं उसको, उसका ये है पाउडर और मिट्टी, इन तीनों को मिला के सीड्स लगाऊंगी और ये पौधे लगाऊंगी। तो देखिए मैंने ये तीनों को एक साथ कर दिया है। अभी मैं इसको मिला दूंगी अच्छे से और फिर इसके सीड्स लगाऊंगी। और ये देखिए मैंने 150 के सीड्स मंगाए थे, लेकिन ये सीड्स इतने कम आए हैं। मुझे लगता है मैं 2-3 स्ट्रॉबेरी खरीद लेती तो इसको सुखा के उससे ज़्यादा सीड्स निकलते हैं। पता नहीं, अभी लगाती हूँ इसको और देखते होता है कि नहीं। और ये देखिए मैंने पौधे सारे लगा दिए हैं, ये पौधे और सीड्स एक में ही आ गए, इतने कम थे। और दूसरे में मैंने रखा है, कल लेमन प्लांट के सीड्स लगा दूँगी। आज टाइम हो गया है। कृष्णा देखो कराटे क्लास पे का ड्रेस पहन के रेडी हो गया है, तो इसको छोड़ने जाना है। और देखिए शाम का मौसम यहाँ पे कितना सुंदर, आसमान कितना सुंदर है। और यह आसमान का नज़ारा और सामने से लाइट, पहाड़, सब मिला के कितना कॉम्बिनेशन इतना सुंदर लग रहा है। देखिए मैं कृष्णा को छोड़ने जा रही थी तो इतना सुंदर दिख रहा था, तो मैंने सोचा इसको उठा लेती हूँ। और ये कृष्णा देखो साइकिल चला के आगे आगे जा रहा है और मैं चल के पीछे पीछे। और ये है वॉलीबॉल ग्राउंड। मैं थोड़ा चलते चलते यहाँ पे आ गई। मुझे मेडिसिन भी लेना था तो मेडिसिन स्टोर पे गई थी, लेकिन मेडिसिन तो यहाँ में है ही नहीं। तो मतलब मेडिसिन स्टोर ही नहीं है एक्चुअली, यहाँ पे मार्केट जाना पड़ेगा उसके लिए। और ये ग्राउंड पे लोग एक्सरसाइज कर रहे हैं, वॉकिंग कर रहे हैं। और मैं अभी घर जा रही हूँ और लग रहा है यहाँ पे कुछ प्रैक्टिस मैच हो रहा है, कुछ पता नहीं चल रहा है। और कुछ कंस्ट्रक्शन का भी काम हो रहा है। और ये गोंडवाना भवन को भी सजाया गया है, तो यहाँ पे भी कुछ फंक्शन है। यहाँ पे मतलब मैक्सिमम टाइम फंक्शन होते रहते हैं, शादी होती है या कुछ और फंक्शन होते रहते हैं। और मैंने यहाँ पे अपना मेडिसिन क्विट किया है। मुझे लगता है मेडिसिन खाने से ना उल्टा रिएक्शन करता है, कुछ अच्छा नहीं लगता है, तो अब मैं मेडिसिन नहीं खाऊंगी। मैं यहाँ पे अपने मतलब एक अदरक को लेके उसको कद्दूकस कर ली और उसका रस निकाल रही हूँ। मैं इसके रस को अभी मैं गरम करूँगी। इसमें हल्दी और ये हनी डालूँगी और इसको मैं कंटिन्यू पीऊँगी, क्योंकि मैं अभी जो मेडिसिन खा खा के ना थक गई हूँ। इतना मेडिसिन खा रही फिर भी मुझे खांसी ठीक नहीं हो रही है, और मतलब अभी वॉमिट हो गया मुझे। तो देखिए मैं यहाँ पे इसको अभी गर्म कर रही हूँ। ये थोड़ा सा उबाल जैसा आ जाएगा तो फिर मैं इसको बंद कर दूँगी। ये गैस अभी बंद कर दी तुरंत ही। और इसी में मैं हल्दी मिलाऊँगी। ये देखिए थोड़ा कितना गाढ़ा हो गया है, थोड़ा सा मतलब उबालने से। और ये उसको मतलब गर्म करना ज़रूरी है, कच्चा अदरक का रस इतना ज़्यादा काम नहीं करता है। तो अभी इसके अंदर थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी घर वाला नहीं है, मार्केट वाला ही है। अगर घर वाला होता तो ज़्यादा अच्छा होता, लेकिन ये मार्केट वाला है। अभी इसको अच्छे से मिला दूँगी। और इसमें हनी भी मिलाऊंगी इसके बाद। और ये हनी और इसी को मैं कम से कम 4 से 5 बार मेरे लिए हो जाएगा इतना।
तो अभी तो बज रहे हैं रात के 7:30-8 बज रहे हैं। अभी एक बार लूँगी, फिर रात को सोते हुए एक बार लूँगी, फिर जितना बचेगा वो मैं इसको कल भी ले सकती हूँ, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। मतलब मुझे लगता है मैं मेडिसिन से ठीक हो जाऊंगी, लेकिन मेडिसिन उल्टा रिएक्शन करता है और ज़्यादा हो जाता है, मुझे लगता है और ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। तो इसी को मैं खाऊंगी। और जितना पानी में वो जो कद्दूकस किया हुआ अदरक बचा था उसमें मैंने पानी में डाल दिया, उसको स्टीम करूँगी। देखो ये मैंने बॉईल कर दिया है और ये पानी देखो कैसे हो गया। और इसी का मैं अभी स्टीम लूँगी। तो थोड़ा मोटा कपड़ा लूँगी, क्योंकि पतले कपड़े से स्टीम लेने का कोई मतलब नहीं है, सारा स्टीम बाहर निकल जाता है। और ये स्टीम देने के बाद मेरा कंडीशन कैसा, मेरा मुंह एकदम लाल लाल हो गया है। मैंने तो स्टीम ले लिया, उसके बाद मैंने कृष्णा को भी स्टीम लेने के लिए कहा, तो वो भी ले रहा है। अच्छे से लो, उसको भी थोड़ा ठंडा है। सो गाइस, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलती हूँ फिर एक नई वीडियो में कल। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, गुड नाइट।